बस्मिल्मा अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स मैं हूं बशर और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं क्योंकि महंगाई काफ़ी बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो बंदे ये भी सोचते हैं कि घर भी अब किस्तों में बनाएं यानी कि स्टेज वाइज बनाएँ पहले बुनियादें बना लें बाद में फिर ऊपर वाला उस सब के बाद पच्चात तो उसके बाद जैसे जैसे यानी कि काम की स्टेज है वैसे वैसे फेजिज़ में अपना घर बना लें तो इसलिए मैंने कहा कि मैं क्यों ना आपको अढ़ाई मरला घर की बुनियादों का खर्चा बता दूँ तो इसके लिए मैंने उसका पूरी कैलकुलेशन किया है आपके लिए जिसमें लेबर भी है मटेरियल भी है और इनका टोटल मैं आपको बताऊंगा तो चलें नोट कर लें नंबर वन पे है टर्माइट केमिकल दिमक मारने वाला केमिकल ये बुनियादों में आपने लाजमी लगाना है इसमें लगेगा बुनियादों में आपका तकरीबन टू पॉइंट फाइव लीटर और मुख्तलिफ ब्रांड के मुख्तलिफ रेट होते हैं तो इसमें तीन हज़ार से लेकर सात आठ हज़ार रुपये लीटर में मिलते हैं तो एवरेज हम पाँच हज़ार रुपये वाला जो है वो अगर लें तो वो बनता है बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का नंबर दो पे है ब्रिक प्लास्ट थोड़ा या बजट जो हम नीचे बुनियादों का नीचे दबा डालते हैं वो आपका लगेगा साठ क्यूबिक फिट और तकरीबन चालीस से पचास रुपये फी क्यूबिक फिट इसका रेट होता है जो बना बनाया मिलता है तो ये तीन हज़ार रुपये का ये बनेगा और नंबर तीन पे है ईंटें जो कि बुनियादों में आपकी लगेंगी ये आपकी लगेंगी दस हज़ार चार सौ अगर आपका प्लाट गहरा है तो हो सकता है कि इससे ज़्यादा लग जाए तो और आपके नक्शे पे भी डिपेंड करता है लेकिन ये एवरेज जो है ना आ, क्वांटिटी ईंटों की दस हज़ार चार सौ जो स्टैंडर्ड एक घर है उसमें लग जाती हैं तो तकरीबन पंद्रह रुपये की ईंट है आजकल तो ईंटें आपकी बनेंगी एक लाख छप्पन हज़ार रुपये की सीमेंट सीमेंट भी आजकल बहुत महंगा हो गया सीमेंट की बोरियाँ आपकी लगेंगी बयालीस फ़ोटी टू बैग्स और तकरीबन आजकल जो इसका रेट है एक हज़ार चालीस से एक हज़ार पचास के दरमियान है तो एक हज़ार पचास के अकॉर्डिंग अगर देखें तो चवालीस हज़ार एक सौ रुपये का आपका सीमेंट लगेगा उसके बाद आ जाती है रेत बारीक रेत जो आपकी चुनाइयों में लगेगी बारीक रेत आपकी लगेगी तकरीबन दो सौ पैंतालीस या 250 क्यूबिक फिट और पैंतीस रुपये तीस रुपये से पैंतीस रुपये आज कल इसका रेट है क्योंकि डीजल भी बहुत महंगा हो गया है और पेट्रोल भी बहुत महंगा हो गया तो इस वजह से आपकी रेट जो बनती है आठ हज़ार और इसके बाद आ जाती है बजरी क्रश ये आपकी डीपीसी में पड़ेगी और ये तकरीबन 15 क्यूबिक फिट पड़ेगी ये 80 से नब्बे रुपये और पचानवे रुपये तक इसका रेट होता है वो एरिया वाइज अगर कमी बेशी हो सकती है तो ये तकरीबन बारह सौ रुपये की आपकी ये बनेगी इस तरह जो आपका मटेरियल की अमाउंट है वो बनती है दो लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये यानी कि तकरीबन इतनी अमाउंट आपकी बन जाएगी तो इसके बाद अगर आप अपनी मजदूरी देखें तो इसमें मिस्त्री मजदूर वगैरह डाल के खुदाई के पैसे भी डाल के सब कुछ डाल के आप तक का तकरीबन सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये आपका टोटल मजदूरी का खर्चा हो जाएगा तो अगर हम इन दोनों को प्लस करें तो तकरीबन तीन लाख पाँच तीन लाख पाँच हज़ार से तीन लाख दस हज़ार के दरमियान एवरेज देखें तो आपका अढ़ाई मरले की बुनियादों का खर्चा टोटल होगा अगर आप फेज वाइज अपना घर बनाना चाहते हैं तो मैंने कहा कि क्यों ना मैं आपको ये बता दूँ तो इसीलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें Thanks for watching Allah Hafiz